सुन भी दाबूद की हदीस है और हदीस नंबर है चार हजार दो सौ सतानवे आप अलह सलात फरमाते हजरत सोबानल्ला हदीस बयान करते हैं कि वक्त आएगा कि तुम पर काफिर लोग इस तरह टूट पड़ेंगे जिस तरह भूखे लोग दस्तरखान पर टूट पड़ते हैं इस तरह तुम्हारे ऊपर काफिर टूट पड़ेंगे मशरक़ हो मगरब हो शमाल हो जनूब हो जहाँ कहीं भी जिस इलाके में भी मुसलमान नातवा और कमज़ोर होंगे और उनके पास अफरादी कवत हो या दिफाई कु्वत हो वो कमज़ोर हो वहाँ पर काफिर उस चीज़ से फ़ायदा उठाते हुए मुसलमानों पर चढ़ाई करेंगे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया अल्लाह के रसूल सल्ला वसम उस वक्त क्या हम तादाद में थोड़े होंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम तादाद में बहुत ज़्यादा होगे, तुम्हारी तादाद बहुत होगी लेकिन अल्लाह रब्बुल रबुलामीन तुम्हारा रोब दुश्मन के दिलों से निकाल के रख देगा तुम्हारे रोब की कोई हैसियत नहीं रहेगी और फिर क्या होगा और अल्लाह रब्बुल रब्लम तुम्हारे अंदर वाहन का मरज़ जो है वो तुम्हारे दिलों में डाल देंगे सियाबा के राम पूछते अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु सल्ला वसल्लम वाहन क्या होता है फरमाया, फरमायाब दुनिया व मौत, दुनिया की महब्बत और मौत की शहादत की मरने की नापसंदीदगी अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा ना चाहना और अल्लाह से मुलाकात का इरादा ना रखना जब तुम इससे नफरत करने लग जाओगे दुनिया की मोहब्बत में पड़ जाओगे तो समझ लीजिए कि उस वक़्त काफिर तुम्हारे ऊपर उसी तरह ही टूटेंगे जिस तरह इस हदीस में बताया गया है और उसका अमली मुजाह आप फ़लस्ती में देख लीजिए उसका मुजाहरा आप कश्मीर में देख लीजिए और चंद साल से पहले जब इंडोनेशिया का एक जजीरा था मशरकी तैमूर उसमें ईसाइयों की आबादी कुछ कसरत से थी लेकिन चूंकि ईसाई कसरत से आबाद थे और सारे वेस्ट ने इकट्ठे होकर इंडोनेशिया को मजबूर करके मशरकी तैमूर को अलग कराकर वहाँ पे ईसाइयों की हुकूमत कायम करवाई और इस बात को दस साल भी पूरे नहीं हुए दूसरा वाक्य सुनिए सूडान का इलाका है बर अजम अफ्रीका में एक मशहूर मुलक है सूडान और उसका सूबा है दारफोर उस इलाक़े में ईसाइयों की आबादी थी और अहल मगरब ने इकट्ठे होकर सूडान की हुकूमत को मजबूर करके उसको इस नहज पर ला खड़ा किया कि सूडान की तकसीम की गई और एक हिस्सा उसका ईसाइयों को दे दिया गया जिसमें ईसाई अपनी मर्ज़ी के मुताबिक हकूमत कर रहे हैं और उसको ईसाई रियासत तस्लीम करवाया गया